Have you listened the story? And who has listened the story? Then you have to apply. Whatever we have to learn, that should be attached with our daily life. Okay, students? Okay. Now we are continue our chapter number 13, a reverse journey. Look at here, all the students. I have drawn the picture which I have given in your textbook. Okay. My drawing is not so well, but I have to try to draw the picture. Okay. Now, firstly, in previous video we see the when the river flows, right? River flows from the mountain or hill. Okay. Now look at here. Here is the mountain, and mountain, from the mountain it is the origin the river, right? It is the origin point of the river. Now in this picture you look the carefully when the river is origin, right? Here it is the all the yellow color water I have drawn, but in the picture it is the blue color. Okay, when the river is origin, the water color is the very clean and clear. That means the water has the no color. Water का कोई color नहीं होता. Water को जिसमें मिला दो उस जैसा color हो जाता है ना. हम शरबत में मिलाते तो शरबत जैसा color हो जाता है ना. फिर खाने में मिलाओ तो जैसी सब्जी है उस जैसा color हो जाता है ना. तो water has the colorless. Water colorless है. Water has no taste. Water cannot, उसका जो शेप होता है वो भी नहीं होता. वाटर इज शेपलेस. जैसे बर्तन में डालो वैसा शेप हो जाता है, राइट? बट हियर व्हेन द रिवर स्टार्ट एंड ओरिजिन, द कलर ऑफ द वाटर इज वेरी क्लियर. वो बहुत क्लीन होती है. जब माउंटेन में से निकलती है तो उसका कलर जो है वो क्लीन होता है. एंड आई आस्क द क्वेश्चन, you get to observe the picture and you have to observe why the fish is seen here so many, and here only one or two. Here is the, I think this one is the died also. Why, what is the reason? That we have to learn in this lesson. Okay students, at some place there are many fishes in the river, at other place there are only a few fish, and at some place there is the dead fish. What could be the reason for this? उसके लिए reason क्या है? Now look at here children. When the river start or origin, the water is the clean of the river, right? It is the clear, very clear water. So many aquatic animals can live in bank of the river or live in the water, right? Here look at here, birds are there and animals also come to the see the water. टू ड्रिंक द वॉटर, राइट? यहाँ पे देखो बहुत सारे फिशेज हैं क्योंकि वॉटर क्लियर है. वेन द रिवर पासिस, इट बिकम्स द पासिस फ्रॉम हियर, इट इज द विलेज. लुक एट हियर, दिस इज द विलेज एंड इट इज कम द लिटल बिग फैक्ट्रीज, राइट? वॉट हैपन इन द फैक्ट्रीज, द फैक्ट्रीज वेन द प्रोडक्शन इज गोइंग ऑन, द फैक्ट्री रिप्रोड्यूस द स्मोक एंड प्रोड्यूस द स्मोक एंड रिलीज इन द एटमोसफियर. जो फैक्ट्रीज है वो उसमें से स्मोक निकलता है. जब उसका प्रोडक्शन चालू रहता है कुछ भी बनाती है तो उसमें से स्मोक निकलता है. दिस इज द स्मोक, राइट? तो ये स्मोक जो है वो एटमोसफियर के अंदर मिल जाता है एंड इट इज द एयर पॉल्यूशन. उससे एयर पॉल्यूशन होता है. एयर पॉल्यूशन मोस्टली इट इज प्रोबेबली द ऑक्सीजन लेवल इज द डाउन एंड द कार्बन डाइऑक्साइड लेवल इज द हाई. So it is very harmful for us human beings. Whatever, who is the living being is the harmful for the carbon dioxide, right? So जब smoke निकलता है उसमें से carbon dioxide निकलता है, वो हमारी body के लिए बहुत harmful है. वो atmosphere में फैल जाता है और उसके बाद जो animals जो है वो सांस नहीं ले पा रहे. तो यहाँ देखो आपने, यहाँ houses village दिख रहा है आपको, यहाँ एक भी house दिख रहा है नहीं. क्यों? क्योंकि नियर द फैक्ट्री एरिया वी कैन नॉट लिव बिकॉज इट इज इफेक्ट ऑन अवर हेल्थ, राइट? ओके. नाउ यहाँ आपको देखो लिटल भी छोटी छोटी फैक्ट्री दिख रही है. ओके. तो यहाँ पे देखोगे तो यहाँ फिशिस का लेवल मास वो भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है. ओके. देन द रिवर
are there, and whatever the waste product is there from the gutter, it is the release in the river. जो houses के अंदर waste product होता है, हम नहाते हैं, toilet जाते हैं, है ना, उसका जो waste product है वो gutter line के through river के अंदर छोड़ा जाता है. और factories के अंदर भी जो waste material है वो river के अंदर release करते हैं. और ऐसे जो water है वो बिल्कुल पॉल्यूट हो जाती है. और जैसे जैसे वाटर पॉल्यूट हो जाती है तो यहाँ एक्वेटिक एनिमल जिंदा नहीं रह पाते हैं, वो मर जाते हैं. राइट, ओके, सो दिस इज द पिक्चर. नाउ एट विच प्लेस डिड द कलर ऑफ द वाटर ऑफ द रिवर चेंज? कहाँ रिवर का वाटर चेंज होता है? ऑब्वियसली व्हेन द रिवर पासिस थ्रू द विलेज लेवल, टाउन लेवल और द सिटी लेवल. नाउ have you understood all the students? Here also picture is given. Look at here, this is the small part of the picture. Okay, you saw in the picture that the river followed near many villages. Many village picture, villages, town and city. The people use the river water for the different purpose. In the daily life, it is our very village, town and the city, people, river water is the different purpose. Then, like washing clothes, bathing animals and cleaning utensils. So, in our houses, we use the water for the cleaning, drinking, bathing, washing clothes. So, many purpose, daily work, we have to use the water, right? Thus the river is not the same like when it was in the beginning. So in the when the village is there, so many lady wash the utensils here, bath the kettle and the washing the clothes. So that's why all the pollution comes into the river. So it is the not same clear water in when the river flowing from the village or the city level or the factory river, big cities river. Okay, now the water in the river kept changing as it followed through the various places. So the color of the river water is the changes when it is passed through the different places. Water in pond and lake can also become dirty due to the similar reason. And pond and water, lake also, it is the changes and polluted due to the same reason. All are the washing, cooking, bathing, kettles. Due to this reason, the water will be polluted. Okay, from where we get the drinking water? आपको पता है drinking water कहाँ से आता है? River or lake? River or lake? Do you think that like the river in the picture, your river, lake can be the affected? आप देखो, हम पीने का पानी जमीन में से लाते हैं, या तो आपको पता है बरोड़ा में, बरोड़ा के अंदर जो सुरसागर लेक है और बरोड़ा के अंदर जो रिवर है, राइट, उसमें से आजवा रिवर है, उसमें से प्योरीफाई करके वाटर घर में आता है. तो ऐसे वाटर के अंदर, ऐसे वाटर के अंदर अगर वाटर ही पॉल्यूट है, रिवर ही पॉल्यूट है, उसको कितना भी प्योरीफाई कर लो तो भी थोड़ी परेशानी तो आने ही वाली है. और ऐसा वाटर पीने से हमारी बॉडी के अंदर क्या प्रॉब्लम है, पता है ना? आप सोच लो हम कैसा वाटर देखते हैं. उन्हें अगर पॉसिबल होगा तो मैं आपको यमुना रिवर का बात करूंगी. यमुना रिवर जो कृष्ण भगवान की रिवर है, उनको जब जन्म होते ही लॉर्ड कृष्णा को यमुना रिवर के थ्रू वहाँ से टोकरी में लेके गए थे, राइट, और फिर कहाँ पे नंद बाबा के घर पे ले गए थे, गोकुल में, राइट. तो वो रिवर से जो कृष्ण भगवान पास होके जाते हैं, वो रिवर इतनी होली रिवर मानी जाती है, यमुना रिवर. लेकिन आप नेट पे सर्च करना या तो गूगल पे सर्च करना, देखना जरा कि यमुना रिवर की जो पोजीशन है दिल्ली में वो इतनी ख़राब है. मथुरा में जो है, दिल्ली के नज़दीक मथुरा, वहाँ यमुना रिवर फ्लो होती है, उसकी पोजीशन देखना. क्योंकि यमुना रिवर जो है वो कहीं फ्लो नहीं होती है, किसी से आगे जाके मिलती नहीं, वो आगे जाके ड्राई हो जाती है. वहीं उसका जो फ्लोइंग एरिया है वो सेम स्टोरेज लेवल है, राइट. तो वहाँ पे यमुना रिवर का इतना खराब हालत है, दो तीन साल पहले सारे जो
पर ये लोग है उनका तो जो कृष्ण भगवान में मानते हैं उसका तो होली रिवर है, तो उन्होंने यमुना जी को क्लीन करने का मिशन उठाया था। थोड़ा बहुत सक्सेसफुल हुआ है लेकिन अभी भी इलिटरेट पीपल ऐसी रिवर को पॉल्यूट करते हैं, वहाँ जाके फ्लावर डालते हैं, कचरा डालते हैं, बहुत खराब हालत है यमुना जी। ओके, तो ये सारी इफेक्ट हमको ही होती है क्योंकि पानी हम रिवर से मिलता है ना। ओके स्टूडेंट, समझ में आया यहाँ पे? देखो यहाँ 35 का स्मोक यहाँ पे रिलीज होता है, यहाँ आप पिक्चर देखोगे तो यहाँ रिवर का कलर पूरा चेंज हो गया है। ओके, समझ में आया? वैसे ही गंगा जी उसका मास बहुत बड़ा है इसलिए उसमें पॉल्यूशन कम देखने मिलता है, लेकिन अगर आप उसका सैंपल लेके लैब में चेक करोगे तो आपको प्योरली पता चले जाता है कि वो पॉल्यूशन उसके अंदर इन्वॉल्व है, राइट। लेकिन यमुना जी का तो आपने स्पेशल रिक्वेस्ट करते सबको, आप तो मोबाइल आ ही गया है तो नेट पे सर्च करना यमुना जी की हालत कैसी है ना। ओके, नाउ वी सी द चूज द करेक्ट वन। फ्रॉम वेयर डज रिवर ओरिजिनेट, वो रिवर कहाँ से निकलती है? फ्रॉम द माउंटेन, माउंटेन में से निकलती है। ओके, नाउ व्हिच व्हीकल कैन मूव इन द रिवर, रिवर में कौन सी वो क्या चलता है? बोट। वाटर ऑफ द रीच ऑफ द फॉलोइंग इज ड्रिंकेबल, किसका वाटर ड्रिंकेबल है? ऑफ द रिवर, रिवर का वाटर ड्रिंकेबल है। ओके, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग विल चेंज द कलर ऑफ द वाटर व्हेन एडेड टू इट, अगर पानी में हम इसको मिलाएंगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा, तो मिल्क। ओके, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग सब्सटेंस डज नॉट डिसॉल्व इन वाटर, जो डिसॉल्व नहीं होता है वो शेल है। ओके, ड्यू टू व्हिच ऑफ द फॉलोइंग रीजन डज वाटर गेट पॉल्यूटेड, वाटर कैसे पॉल्यूट होता है? तो सारे रीजन जो है ऊपर जितने भी रीजन दिए गए हैं वो सारे रीजन से वाटर पॉल्यूट होता है। और आप जब आओगे, आप आई हो कि स्कूल जल्दी से शुरू हो जाए, आप जब आओगे तो मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगी कि कौन सा वाटर में डिसॉल्व होता है कौन सा नहीं होता है। ओके, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग बर्ड कैचेस फिश फ्रॉम द रिवर और लेक एंड does not mix with water, water में कौन सा mix नहीं होता है? Oil। Okay? Now in the blanks the river completes its journey when it comes meet to the sea। जब river flow होती है और कहाँ जाके मिलती है? Sea में। Children make paper, children क्या बनाते हैं river में flow करने के लिए? Boat। Many times when there is a very heavy rainfall there is a blank occur, जब ज्यादा बारिश आती है तो रिवर में फ्लड आ जाता है। ओके, रिवर वाटर इज स्वीट वेयर एज सी वाटर इज, रिवर का वाटर स्वीट होता है लेकिन जो सी का वाटर है वो सॉल्टी हो जाता है। वेव्स आर सीन इन द सी व्हेन इट इज द टाइड्स, टाइड्स क्या होता है वो नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा है ना, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। ओके, इंडियाज लार्जेस्ट रिवर विच इज द ऑल्सो कंसिडर्ड होली इज द गंगा, सबसे बड़ी रिवर जो है और वो गंगा जी है, वो होली रिवर मानी जाती है, मरता जिसकी मुँह में गंगा जल जाते हैं ना, तो वो गंगा रिवर है। द लार्जेस्ट रिवर ऑफ द गुजरात इज द, गुजरात की सबसे लार्जेस्ट रिवर नर्मदा, वो हमने नर्मदा ब्रिज वाला चैप्टर देखा था तब हमने देखा था। ओके स्टूडेंट्स, आई होप यू अंडरस्टैंड एंड listen the video or see the video again and again so you can clearly understand about the chapter। Okay, bye bye।